खेलने वाले हैं एंग्री बर्ड। तो आप लोगों को याद होगा लास्ट टाइम हमने खेला था एंग्री बर्ड, बट मुझे तो मस्त लगा था। मैं तो मतलब 7 वीडियोस में मेरी पहले मुझे पता हुआ भी सीरीज है, उनको मैं थोड़ा सा बाद में करूंगा, पहले ये कर लेगा एंग्री बर्ड। नीतू एंग्री बर्ड बनेगी। कौन खेल पाया लेवल 1 स्कोर हम टॉप पे ग्रेट ग्रेट। चलिए सेकंड लेवल चलते हैं। आज करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 फर्स्ट 1 2 3 ये देखो चड्डी बोलते चड्डी खोलते ये नंबर हम तीसरा नंबर पे कोई नहीं थोड़ी सी आज तो जीने की तमन्ना बस गई ना। ये बेच गया ये भी बेच गया। लेवल हार गया अफसोस हुआ। एक और करेंगे कोई दिक्कत नहीं। गाइस ये पक्का लास्ट है, इस बार नहीं, मैं तो कसम है लेवल को वेंट कर दूंगा, बहुत हार्ड लेवल है।
जाएंगे। ये तो लास्ट है भाई, ये पक्का लास्ट है। गंदे आदमी वाटर है, गंदे आदमी। गाइस एकदम हाई लेवल पे डोंट गिव अप। ये बच जाते हैं नीचे लेकर हम लेवल पर जाएंगे ये लोग। अरे यार दोबारा लास्ट है भाई, पक्का लास्ट। 7वीं बार कह रहा हूं पर लास्ट है। इस बार तो 100% लास्ट, गारंटी फॉर गारंटी। खाने रखती हूं मैं तो कैसे खाऊंगा जब तक खाने नहीं खाऊंगा, आराम नहीं खाऊंगा। बात नहीं बेटा मन नहीं। मैं राण नहीं मारूंगा, हार नहीं मारूंगा, राण भी खाऊंगा बेटा। जीत ये लेवल लेके दूंगा, कसम से बता रहा हूं। और अब तो हो जाएगा। बहुत मुश्किल से हुई है बेटा, तमाम का जल्दी करो भैया। अरे रीस्टार्ट हो गया, तुमने तो सब्सक्राइब करो ना। तब तक के लिए ग्रेट बाय।